पेशेंट है जो देखो कितना आराम देगा, देखे रखो। किस साइड पे है यहाँ पे दबाने से? इस साइड ज़्यादा। ये ना एक्चुअल में आपको जरूरत थी ना। लूज कर रखी, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। क्या हुआ, पेन हुआ? कट तो हुई। हाँ कट तो होगा, पेन तो नहीं हुआ ना। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। यहाँ पेन तो नहीं है? ठीक है। एक लंबी सांस लेंगी, सांस छोड़ेंगे, रिलैक्स। फिर से लंबी सांस लेंगे, सांस छोड़ेंगे, लंबी सांस खींचेंगे, सांस छोड़ेंगे, सीधा उलटो। पानी पीना? नहीं। खांसी भी लेना, हाथ नीचे आप उत्तराखंड से? अच्छा, लूज रखो पैर। करवट ले लो मेरी साइड पे। पैसे देती थी, फ्री में करती थी? फ्री? अब तो फिर क्या ही पैसे देंगे? अच्छा मैं सोच रहा था वैसे प्रोफेशनली कर दिया। नहीं। दोनों हाथ पकड़ लीजिए ऐसे, उस वाले से इस वाले हाथ को पकड़, इसको इधर देखो, नीचे ना लीजिए। गिरेंगे नहीं। उधर उधर सर का हुआ आपका? सीधे कोई पेन तो नहीं है? ठीक है, दोनों साइड का टाइट है तो थोड़ी सी स्ट्रेचिंग आप स्टार्ट कर। वो दूसरा वाला लूज रहना, लूज रखो नीचे। एक बार चल के देखो।